आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल आजम सर्विस चैनल में। तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। हेलो फ्रेंड, मैं हूँ मुकेश आजम। आप देख रहे हैं आजम सर्विस। तो ये वॉशिंग मशीन का सेकंड पार्ट है। जो इसका आगे वाला जो वीडियो था वॉशिंग मशीन का, जिसका मतलब स्पाइडर चेंज करने का वीडियो है, तो वो खोलने का वीडियो था। ये पूरा असेंबल करने का वीडियो है। तो वीडियो में लोग बने रहें और देखिए। ये है ड्रम जो जिसका स्पाइडर टूट चुका है। और इसका ड्रम, इसका ये जो देख रहे हैं, ये मोटर है, कॉइल है, इसका बॉडी है, ये स्क्रू वगैरह। और देख सक रहे हैं ये इसका जितना स्पेयर पार्ट है सब रखा हुआ है यहाँ पे। लोड वगैरह, सामने का पैनल जो है ये वाला, पीसीबी पैनल, ये टॉप का लोड है। और ये इसका जो बॉडी है। तो पहले इसका ये स्पाइडर चेंज हो गई है, देख सक रहे हैं। ये स्पाइडर इसका रिप्लेस करेंगे, ये न्यू है। और पहले इसको क्लीन कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि जब खोल चुके हैं तो इसको अच्छे से जेट क्लीन कर लेते हैं। देख सकते हैं जेट पम्प लेके आए थे साथ में, क्योंकि जेट पम्प रहने से थोड़ा जल्दी काम सही होगा और जल्दी भी होगा। तो सबसे पहले इसका जितना भी पार्ट्स वगैरह है सब वॉश कर लेते हैं जेट पम्प से। तो देख सकते हैं इसका बाथरूम में आके, इसका वॉशरूम में आके जितना भी गंदगी है सब वॉश कर लेंगे जेट पम्प से। और उसके बाद ही असेंबल होगा। तो जितना भी पार्ट्स है, ड्रम है, उसका फ्रंट कवर, जैसे ये ड्रम काफ़ी इसमें सीमेंट टाइप का माल जमा हुआ था, उसको भी रिप्लेस वॉश कर लेंगे। और अंदर में तो चकाचक रहता ही है। तो वीडियो में बने रहो और इसको वॉश करने के बाद फिटिंग में बात करते हैं। आप लोग अगर मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आजम सर्विस को, और हम लोग के साथ जुड़े रहिए, हम लोग के साथ। तो देख रहे हैं इसका काफ़ी मैल इसके अंदर में ढुका हुआ है। कस्टमर बोल रहे हैं कि कभी भी ये वॉशिंग मशीन को सर्विसिंग नहीं कराया है, इसी के कारण इसके अंदर में गंदगी होने के कारण वो खा लिया है इसका पूरा स्पाइडर को। तो वॉशिंग मशीन को 6 महीने 1 साल के अंदर टब क्लीन करना चाहिए। जो एक केमिकल आता है टब क्लीन करके, और एक लिक्विड भी आता है, पाउडर भी आता है, जो भी जिसे भी आप कर सकते हैं 6 महीने 1 साल के अंदर। कम चलता है तो 6 महीने, अगर ज़्यादा चलता है तो 1 साल में 2 बार। ठीक है, तो देख सक रहे हैं इसका भी जितना भी मैदा है सबको वॉश कर रहे हैं हम लोग। और इसका बेयरिंग में वहाँ पे एक प्लास्टिक दे दिए हैं सील के वहाँ पे। देखेंगे अगर बेयरिंग को अगर दिक्कत है तो बेयरिंग रिप्लेस करेंगे, और अगर बेयरिंग सही है तो बेयरिंग रिप्लेस नहीं करेंगे, उसमें जस्ट ग्रीज देके ग्रीज कर देंगे। और सील वगैरह भी चेक कर लेंगे। तो ज़्यादा चांस रहता है इसका रिप्लेस करने का। बेयरिंग बेयरिंग 2 टाइप का इसके अंदर में आता है फ्रंट लोड में, 6205 और 6206। ये दोनों का ही बेयरिंग इसमें आता है। 2 साइड में 2 बेयरिंग लगता है, जिस पे पूरा स्पाइडर झूला हुआ रहता है। तो ज़्यादातर इसका स्पाइडर ही ख़राब होता है, बेयरिंग ठीक ही रहता है, मगर बेयरिंग चेंज कर देना सही होता है। देख सकते हैं इसका स्पाइडर फिट कर चुके हैं। और इसका जितना भी 3 ठो स्क्रू हैं, तीनों को अच्छे से टाइट कर देंगे ज़बरदस्त, क्योंकि वाइब्रेशन के कारण जैसे कि लूज़ ना हो, लूज़ नहीं होता है। फिर भी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे जितना भी हेवी टाइट दे सकते हैं। तो 3 फिर इसको खोलने का तो वीडियो देख लिए थे, खुलता नहीं है जल्दी, तो इसको हीट दे के निकालना पड़ता है। और उसमें ग्रीज अच्छे से कर देते हैं, जैसे कि बियरिंग तब अच्छे से फिट हो जाए। तो देख रहे हैं इसका बियरिंग सही था, कोई भी इशू नहीं था, इसलिए बियरिंग रिप्लेस नहीं किया, डायरेक्ट लगा दे रहे हैं इसका अंदर। तो इसके नीचे 2 ठो लोड देके बैठा देते हैं सही से। देख रहे हैं कोई भी दिक्कत नहीं आ रहा है।
तो जितना भी स्क्रू है इसका साइड में सारे को कस देते हैं अच्छे से। दस नंबर का यहाँ पे स्क्रू यूज़ कर रहे हैं और मोटी रेंज इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पे। हाथ रख के टाइट देना पड़ता है क्योंकि प्लास्टिक है, ज़्यादा ज़ोर से भी नहीं, ज़्यादा धीरे भी नहीं। तो सारे स्क्रू को टाइट करने के बाद इसको देख सकते हैं, इसके अंदर में जो लोड है मतलब शॉकर है, शॉकर में पहले बैठाना पड़ता है, फिर ऊपर में 2 स्क्रू स्प्रिंग से ये झूलता है पूरा। देख रहे हैं यहाँ पे एक राइट साइड में एक लेफ्ट साइड में, दोनों तरफ 2 स्प्रिंग में ही झूला हुआ रहता है पूरा। और नीचे में 2 शॉकर होता है जिससे के कारण इधर-उधर भागता नहीं है ड्रम। देख रहे हैं बहुत अच्छा मूव हो रहा है। अब क्या है, इसका जो ड्रेन का कनेक्शन है उसको भी कर दे रहे हैं क्योंकि करना पड़ेगा। यहाँ पे ही ड्रेन का कनेक्शन होता है, जितना भी कचरा वगैरह आता है तो इस लाइन में ही आके जमा होता है। जैसे कि हुक हो गया, आपका बटन हो गया, कॉइन हो गया, कुछ भी अगर गलती से अगर ड्रम का फाग में अगर चला जाता है तो इस जगह पे आके वो स्टोर हो जाता है। काफ़ी गंदगी भी रहता है वहाँ पे, तो इसको लॉक कर देते हैं अच्छे से क्योंकि ये जो देख रहे हैं यहाँ पे थोड़ा दिक्कत आ रहा है। काफ़ी हार्ड मतलब ये होता है, क्या बोलते हैं, लॉक होता है इसी कारण। तो ये एक एलजी का फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है 5.5 केजी का डायरेक्ट ड्राइव एलजी का फ्रंट लोड, जिसका प्रॉब्लम था आपका स्पाइडर टूट गया था इसका, मतलब ड्रम से आवाज़ आता था। तो उसी का वीडियो है, सेकंड पार्ट है। जो भी अगर फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हैं तो वो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, देख सकते हैं। तो इसका देख रहे हैं ये लोड है जिसके कारण ये हिलता नहीं है, पूरा भारी होता है। तो ये लगभग 2.5 केजी का होता है, इधर 2.5 केजी का, और ऊपर में 4 केजी का एक लोड रहता है। तो देख रहे हैं इसका जितना भी 4 स्क्रू है उसको टाइट कर देंगे, फिर लोड देने के बाद इसका बाकी सब जितना कनेक्शन है उसको भी फिट कर देंगे अच्छे से। इस जगह पे देख रहे हैं जंग लगा हुआ है बाएं साइड में, जहाँ पे सब दिया जाता है, सब डालते हैं जहाँ पे। तो वहाँ पे क्या कर रहे हैं, ग्रीज लगा दे रहे हैं ज़रा सा, क्योंकि अगर ग्रीज रहेगा तो जंग नहीं लगेगा उस जगह पे। तो जहाँ पे जंग रहता है वहाँ पर ग्रीज लगा देते हैं, जैसे कि उस जगह पे दोबारा जैसे कि जंग ना लगे, बड़े नहीं। और देख रहे हैं इसका ऊपर में ढक्कन के लिए दो रहता है, डोर भी लगा दे रहे हैं, डोर लॉक खोल दिए थे, डोर लॉक लग जा रहा है यहाँ पे। और थोड़ा 2 आदमी का मतलब सहायता लेना पड़ता है यहाँ पे, इसी कारण डोर लॉक के लिए भी 2 स्क्रू रहता है, स्टेनलेस स्टील स्क्रू रहता है, ये जंग नहीं पकड़ता है इसमें। और सही है, बाकी तो दिक्कत आएगा यहाँ पे सील बैठाने में, डोर सील जो होता है ये भी
आराम से बैठ जाता है। इसमें डोर के ऊपर 2 स्क्रू और नीचे 3 स्क्रू रहता है, और किसी भी को भी फिट कर लेते हैं इस जगह पे, और देख लेंगे। तो परफेक्ट बैठ जा रहा है, तो इसको अभी नहीं बैठाएंगे, ठीक है। देख के इसको फिर निकाल लेंगे, क्योंकि उसको खाली देख रहे थे कि सही है कि नहीं, और बाकी कनेक्शन भी देख लेंगे चला के, कोई दिक्कत है कि नहीं आ रहा है। जैक सारे का कनेक्शन जितना है वो लगा देंगे सही से। पावर कनेक्शन, मोटर का कनेक्शन, जैसे स्विच का कनेक्शन, सारे के सारे जैक बना हुआ रहता है। ये देखिए, ये है सर्फ डालने का जो जगह होता है, जिस डब्बी में पानी भी जाता है और सर्फ भी साथ में साथ चला जाता है, वही जगह पे ये किसी के कारण यहाँ पे जम लगता है, जिसके चलते भी जम लगता है। तो बैठ गया ये। इसमें 2 टॉप इनलेट वाल होता है, 2 पीस, एक ज़रा सा सर्फ के लिए, एक ज़्यादा सर्फ के लिए, 2 टाइम में आता है। इसका देख रहे हैं डोर का लॉक, मैंने डोर लॉक अच्छे से लगा दिए जा रहे हैं। डोर का जो गैस्केट होता है वो घाटी में बैठना चाहिए अच्छे से, और एक जाय तार दे के स्प्रिंग रहता है, उसको भी मतलब सही से लगाना पड़ता है। तो मेरे इलेक्ट्रॉनिक स्क्रू ड्राइवर का चार्ज ख़त्म हो गया है, इसी के कारण अब स्क्रू ड्राइवर यूज़ करेंगे। ड्रेन का लाइन का कनेक्शन है, इसको भी लगा देंगे। इसमें ज़्यादा नहीं, 2 स्क्रू भी रहता है, और ड्रेन होल के जो ढक्कन है वो लगा दिए हैं। देख रहे हैं, इसमें तो ग्रीज लगा देंगे जैसे कि जंग ना पकड़े, और इसको लगाने के लिए 2 स्क्रू ड्राइवर लगता है, एक पकड़ के रहेगा, एक दूसरे से लगाना पड़ता है। देख सकते हैं, हर स्प्रिंग को नीचे रखना पड़ता है। तो लग चुका है, देख लेते हैं हर एंगल से, परफेक्ट लग चुका है। डोर भी लगा के देख रहे हैं, ठीक ही लग रहा है। अब जो कनेक्शन है ये करेंगे। अंदर में जो भी कचरा अगर रहता है उसको भी क्लीन कर लेंगे। तो ये तो वॉश हो चुका है, इसमें कचरा आने का कोई चांस नहीं है। और जो कनेक्शन बाकी था वो इनलेट वाल का है, उसका कनेक्शन कर देते हैं। 2 12 वोल्ट डीसी का वाल रहता है यहाँ पे, 12 वोल्ट डीसी का इनलेट वाल, एक लॉन्ग टाइम, शॉर्ट टाइम के लिए। लॉन्ग टाइम जो होता है उसका सब डालने की जगह बड़ा आता है, शॉर्ट टाइम जो होता है छोटा होता है। लेकिन ये डायरेक्ट ड्राइव का मोटर है, जो मतलब कॉइल है, यही मोटर का काम करता है। और पीछे में एक मैग्नेट लगता है जो रोटेशन में मतलब रोटेट करता है। तो इसका कनेक्शन लगा दिए हैं। यहाँ पे एक हॉल सेंसर रहता है, और इसका 3 का कनेक्शन रहता है कॉइल का। हॉल सेंसर से क्या है, स्पीड आरपीएम इसको मेज़र करके इसको कब किधर घुराना है वो उसका ही कनेक्शन देखता है वो। तो इसमें 6 स्क्रू है, 10 नंबर इनसे ही सारे स्क्रू टाइट हो जा रहा है यहाँ पे।
दो हाथ से इसको टाइट करना पड़ता है लास्ट में, देख सकते हैं। इसीलिए जब इसके ऊपर मैग्नेट का वो प्लेट बैठेगा स्पीकर, तो इसको टाइट करने के लिए दो आदमी की जरूरत है, टाइट करने का प्रेशर देने के लिए। ऑयल भी चेक कर लें इसका, कोई भी वो नहीं लगे, देख लें इसका जो टाइट करने का तरीका है। इस तरीके है, एक आदमी को नीचे पिलर से पकड़ना पड़ता है इसको, और भी टाइट करना पड़ता है, इसे सभी टाइट है। मेरे को तो दिख रहे हैं, इसका टाइट तो हो गया, तो इसका भी अलाइनमेंट का कनेक्शन भी देख लेते हैं, और इसका टेस्टिंग लैंप से इसको चेक कर लेंगे। चेक कर चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ही है। शॉर्ट होने से इसको भी रिप्लेस करना पड़ता है, ना तो बॉडी आ जाता है पूरा। तो एक टायर लगाना पड़ रहा है वहाँ पे, फिटिंग किए थे। ये टाइट करने का जो वीडियो था वो ले नहीं पा रहे थे, इसीलिए अलग एंगल से उसको रख के शूट किया गया था, क्योंकि इसको टाइट करने के लिए दो हाथ की ज़रूरत पड़ेगा, 4 हाथ, मतलब 2 आदमी। ये 32 नंबर का अंगूठी है जो हम लोग टाइट कर रहे हैं, जिससे लास्ट में सब चेक करने के बाद इसका ब्लैक कवर लगा दिया जा रहा है। सेट करके देख लेंगे कैसे चल रहा है। इसमें भी 2 स्क्रू होता है, एक राइट साइड एक लेफ्ट साइड, 4 स्क्रू होता है सब। अंत में इसका जो टॉप कवर है उसको भी लगा दिया जा रहा है। अब इसको चला के चेक कर चुके हैं, फिर भी एक बार देख लेंगे। इसमें पीछे में 2 स्क्रू लगता है, चालू करके देख चुके हैं। ये साउंड नहीं है, যারা অফোর্ড করতে পারে না কুলার কিনলে कोई भी আমি যখন কুলার दिक्कत কিনি हो गया है, তখন তো सब यूज़ करते हैं तो 10 साल कुछ नहीं होगा। अगर सब यूज़ करेंगे तो 5 साल में रीसेट हो जाएगा, और साल में ज़्यादा अगर चलता है तो साल में 2 सर्विसिंग या 1 चलता है तो साल में 10 বছর লাগছে ওটার বয়স। वीडियो यूज़ करना, ठीक है।